हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आई होप सब अच्छे होंगे यार। स्वागत है आपका मेरे चैनल जे वर्ल्ड ब्लॉग्स में। और गाइस आज बहुत दिन के बाद फिर से ब्लॉग बना रहा हूँ यार। और गाइस अभी अपन है रिवर व्यू में, जैसे देख सकते हो यहाँ पर। और ये अपनी बाइक वाइक लगी है। और ये अपने हर्षित नए राइडर आए हैं। तो कैसे हो भाई? सब बढ़िया। और गाइस ये अपनी बाइक लगी है। और यहाँ चेक करो यार, ये मिरर जस्ट मैं लगवा के आ रहा हूँ ना अभी, साइड मिरर। कैसा लग रहा है यार? लुक बताओ कैसा लग रहा है? लग रहा है ना तबाही। और बस राइडर्स लोग आ ही रहे हैं अभी। 3:30 बजे के मिले थे। सबसे पहले मैं ही आया हूँ और हर्षित भाई है अपने इधर। उसके बाद तो सब बोल रहे थे 3:30 बजे आएंगे। 3:30 से ऊपर ही हो चुका है। धीरे धीरे आ रहे हैं। चलो फिर आपको आगे मिलता हूँ मैं। गाइस वहाँ चेक कर रहे हो यार, देख रहे हो? वो देखो, आजा मेरी ककड़ी। गाइस यहाँ चेक करो भाई, अपनी जीटी आ चुकी है इधर। वैभव भी आ गए हैं और नवीन भाई आ गए हैं। प्रोजेक्ट बाप रे। गाइस यहाँ चेक, GT 650 में ऐसी प्रोजेक्ट लगा है। वो भी डबल एग्जॉस्ट यार। कुछ नहीं हुआ है, देख रहे हो? कैसे हो वैभव भैया? बहुत दिन बाद दिखे यार। घूमने गया था ट्रेन में। गाइस देख रहे हो, लगता है भैया ने मॉडिफाई करवाया है फुल। कैसा लग रहा है यार? देख रहे हो? लेकिन GT 650 यार, गाड़ी है ये। गाइस यहाँ चेक करो यार, अभी GT 650 की आवाज़ सुनते हैं। भाई बहुत लाउड है यार, सही में बहुत लाउड है। A few moments later. गाइस यहाँ लाइन अप चेक करो यार। ये है अपनी रॉयल एनफील्ड हंटर ड्यूक 390 जनरेशन 3 NS 200 BS4। और ये GT 650 जावा 350 NS MT RS 200 SP। फिर वो गाड़ी का नामो निशान मिट चुका है। फिर उसके बाद NS 160। उसके बाद मेरी एक्सट्रीम उधर देख सकते हो पीछे में लगी हुई है। और गाइस लुक कैसी लग रही है यार बताना। मैंने हैंडल मिरर लगवाया है, उसके बाद लुक कैसी लग रही है बताना। गोल्डन कलर में तबाही है ना। लुक कैसी लग रही है आप बताना कमेंट करके। चलो फिर निकलते हैं यार। सो गाइस फाइनली अब हम यहाँ से निकल चुके हैं। सब लोग निकल रहे हैं, ये देखो। और ये अपने जीतू भाई। चलो फिर चलते हैं। सो गाइस अभी का प्लान ऐसा बना है कि हम जा रहे हैं पोटा पानी जा रहे हैं। पोटा पानी, कृपया ध्यान से सुने। हम जा रहे हैं पोटा पानी, ठीक है? लेकिन सच में यार इतना धूप लग रहा है ना, क्या बताऊं मैं। बहुत धूप लग रहा है। ओ भाई देख रहे हो ब्रिज में यार, क्या यार। पता चला ब्रिज टूट के नीचे गिर गया, गायब हो जाएगा फिर। बहुत धूप लग रहा है यार, सच में बहुत ज़्यादा धूप है यार, बहुत ही ज़्यादा धूप है। क्या बताऊं मैं, सच में इस साल ना कुछ ज़्यादा ही गर्मी कर रहा है। चलो यार जल्दी चलते हैं, मैं ही सबसे पीछे हूँ। गाइस यहाँ पर रेस लग चुकी है भाई, देख रहे हो? यार मेरा गाड़ी ना ओवर हीट हो गया है यार, पता है? भगाते भगाते मेरा ना मतलब पैर जल रहा है। ऐसे लग रहा है कि मेरा जूता भी पिघल जाएगा लग रहा है। भाई ये ट्रक वाला अचानक से मोड़ दिया था यार। वैसे इसकी गलती नहीं है क्योंकि ये रास्ते में कंस्ट्रक्शन हो रहा था।
ये चेक करो अपने बिलासपुर का डीजे राजश्री। अरे खाने वाला राजश्री नहीं यार, खाने वाला राजश्री नहीं ब्रो। ओ भाई देख रहे हो चींटी का फ्लाई बाय देख रहे हो भाई, क्या गंदा आवाज आया यार, एकदम मैं डर गया था बाप रे। गाइस लगता है मौसम देख के पानी गिरने वाला है, पानी गिरने वाला है, मौसम देख के लग रहा है पानी गिरने वाला है। और मेरे ऊपर 1-2 बूंद पड़ भी चुका है। देखो यहाँ पर देखो यार, सूरज भी निकला हुआ है, मतलब धीरे धीरे ढल रहा है, और यहाँ पर बादल भी है, अलग अलग मौसम है ना, तो हो सके तो पानी भी गिर सकता है। पानी थोड़ा गिरेगा तो यार राहत मिलेगा यार। एक तो इतना गर्मी है ना, तो एक तो मेरा गाड़ी थोड़ा सा ओवर हीट हो जा रहा है, तो मेरा पैर यहाँ जल रहा है जैसे देख सकते हो। और मोजा पहना हूँ तो थोड़ा बहुत जा रहा है, बस मोजा ना जल जाए और ना मेरा पैर सही चिपक जाएगा पूरा। और ये देख रहे हो यार उस समय का ऑफ रोडिंग में पूरा देख सकते हो। अब क्या ही कर सकते हैं यार। A few minutes later. गाइस आवाज सुन रहे हो GT 650 का, कितना खतरनाक आवाज आ रहा है यार, SC प्रोजेक्ट लगा है तो। और फाइनली गाइस हम पाली पहुंच चुके हैं। जो मैं झरना बता रहा था ना यार आपको, वो झरना आज हम लोग कंफर्म जा रहे हैं गाइस, हम लोग, मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ, वो झरना आज हम लोग कंफर्म जा रहे हैं। किस साइड से? इसी साइड से? हाँ तो चलो फिर। बाप रे कितना गंदा आवाज आ रहा है यार सही में। हाँ सुन के ना यार बहुत सुकून मिलता है यार ऐसी आवाज। गाइस ये जगह चेक करो, कुछ याद आया आपको? याद करो। हम लोग फिर से वहीं जा रहे हैं यार, बस इस बार हम लोग को फिर से मतलब पोपट ना हो जाए, फिर से हम लोग फिर से पागल ना बन जाए, खासकर मैं, ये मेरा तीसरी बार होगा। चलो जैसे भी हो देखते हैं यार, बस यही है, प्रार्थना करता हूँ मैं कि सेम जगह हम लोग फिर से ना जाए बस। गाइस ऐसा है कि हम लोग को कुछ समझ नहीं आ रहा है कि रास्ता किस साइड है, कुछ पता ही नहीं चल रहा है यार। गूगल के हिसाब से देख रहे हैं तो हम लोग सही जा रहे हैं, लेकिन अगर हम लोग आदमी लोग से, इधर के लोकल लोग से पूछते हैं ना, तो बोलते हैं इधर जाओ तो उधर जाओ, तो उसके हिसाब से कुछ समझ ही नहीं आ रहा है। और टाइम भी यार, टाइम भी बहुत हो गया है, बस धूप डलने वाला है, आधा घंटा और है 6 बजने में, 5:30 हो चुके हैं। चलो फिर देखते हैं, अब पाली से निकल ही रहे हैं, हाईवे साइड जा रहे हैं, चलो देखते हैं फिर। तो गाइस अभी ऐसा है कि अभी हम लोग मतलब एक छोटे से गांव में अभी एंट्री लिए हैं अपन, कुछ ऐसा है। ओ भाई गिर गया लगा मेरे को यार, यही रास्ता बता रहा है, चलो चलते हैं। देख रहे हो? ओ हो भाई जोश में होश खो रहे हैं अपन तो। अरे यार इतना ब्रेकर है ना इधर, देख रहे हो कितना ब्रेकर है भाई। How I feel after entering in new village.
गाइस विंड ब्लास्ट इतना है ना भाई कि मेरा मोबाइल वॉबल हो जा रहा है। वैसे जगह तो बहुत बढ़िया है यार, जो भी बोलो, लेकिन यह है कि पानी गिरने वाला है तो कहीं छुपने के लिए जगह भी चाहिए अब, वरना मोबाइल मेरा गायब हो जाएगा। अरे इन लोग कहाँ गायब हो गए यार। भाई इतना हवा चल रहा है ना यार सही में कि एक तो मेरा मोबाइल तो छोड़ो, मेरा बाइक तक वॉबल हो जा रहा है पूरा। अब क्या बताऊँ मैं, इतना स्पीड हवा चल रहा है और कंकड़ उड़ रहे हैं ना यार, छोटे छोटे गिट्टी उड़ रहे हैं ना, गिट्टी पत्थर इतना लग रहा है ना हाथ में। एक तो खुला हाथ है, देख सकते हो पूरा पूरा खुला हुआ हाथ है। जय बजरंगबली। अलगी डांड, ये कौन सा गांव है यार, पता नहीं हम लोग सही जा रहे हैं कि नहीं जा रहे हैं, मेरे को कोई आइडिया नहीं है ना। वैसे भी छोटे छोटे गांव से ही बड़े बड़े रास्ते निकलते हैं। गाइस मेरा पेट्रोल खत्म होने वाला है भाई, पता नहीं पहुंच पाऊंगा कि नहीं। हाँ आखिरकार अपने राइडर्स लोग मिल गए हैं। देख कर लगता है कि बहुत जोर से तूफान आने वाला है, हम लोग गलत टाइम में आ गए हैं। सो यहाँ से ऑफ रोडिंग चालू होती है और मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि हम टेररिस्ट इलाके में आ गए हैं। हो भाई गाड़ी कुछ ज़्यादा ही कूद रहा है। अबे कोई मतलब नहीं है, मत कर। एग्जॉस्ट के साउंड में उसको सुनाई देगा लग रहा है। जल्दी वहां से हटो। सो यहाँ से फिर से यू टर्न लेते हैं। अरे भाई इन लोगों को क्या चक्कर हो गया, गिर गया क्या? अरे सॉरी गाइस छींक मारने के लिए। अबे सही बताओ बे, सही जा रहे हैं ना, भटकना नहीं चाहिए। यही है ना। अरे वो वैभव भैया को तो बुलाओ, उन लोग सीधा निकल गए होंगे। यहाँ का रास्ता देख रहे हो, आराम से चलना पड़ेगा एकदम, कोई भरोसा नहीं है कब कितना बड़ा गड्ढा आ जाए और कूदा दिया गाड़ी को। अरे यार मैं थोड़ा बताऊं यार, मेरा ना थोड़ा माइक भी ख़राब होता है यार, पता नहीं बीच बीच में ना कुछ आपको अजीब टाइप का साउंड सुनाई देगा। माइक से ही रिलेटेड है, मतलब कैसे बोलूं मैं, समझ नहीं आ रहा है, मतलब अजीब टाइप का एक साउंड आता है, तो उस साउंड को इग्नोर करना, क्योंकि माइक मेरा थोड़ा ख़राब है। माइक ख़राब है या तो फिर इसका पोर्ट ख़राब है शायद, पता नहीं। हो ढचिक ढचिक। अब लगता है यहाँ से पहाड़ चढ़ना पड़ेगा ऊपर, और बस रास्ता खराब मत हो। ओ भाई, ओ भाई यहाँ से पहाड़ चढ़ना पड़ेगा अब, देख रहे हो। हमारी गाड़ी भी कम है के जरूर चढ़ेंगे हम। चल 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 पहुंच गए। ओह ये ऐसा एडवेंचरस होना चाहिए। ओ भाई
ये तो जितना सोचा था उससे ज़्यादा ही मतलब सो फाइनली गाइस हम पहुंच चुके हैं अपने जगह पोटा पानी में। और पानी तो है नहीं यार, ये देख सकते हो नज़ारा यहाँ पर। और वहाँ देखो यार मंदिर दिख रहा हो आपको, भोले बाबा का मंदिर। और वहाँ देख सकते हो एक छोटा सा चुनरी दिख रहा है आपको माता जी का। यहाँ पर प्राचीन हो सके तो पहले ज़माने के मंदिर हो सकते हैं, पता नहीं कितने पुराने होंगे। अब मैं तो उतना जान नहीं रहा हूँ मंदिर, इधर पहली बार जगह आया हूँ। और वहाँ देख रहे हो, वहाँ है अपने दोस्त लोग। तो चलो ऊपर चलते हैं फिर। ये अपना हेलमेट यहाँ रखा हूँ। यहाँ से पानी आता है, एक झरना छोटा सा यहाँ से बनता है जैसे देख सकते हो, लेकिन पानी है नहीं क्योंकि गर्मी का मौसम है। तो गर्मी का मौसम है और यहाँ से पानी डायरेक्ट वहाँ जाता है। क्या पता है यार, यहाँ जंगली जानवर भी हो सकते हैं, होंगे यार क्योंकि जंगली इलाका है। चलो ऊपर चढ़ते हैं फिर। यहाँ देख रहे हो यार एकदम चिकना पत्थर है। जूता में ग्रिप जरूर है मेरे, लेकिन जूता इतना फिसल रहा है ना मेरा, क्या बताऊँ मैं, कभी भी मतलब गिर सकता हूँ। बाप रे, अभी तो वो देखो गाइस वहाँ पर अपने भोले बाबा जी, आपको पास से दिखाऊंगा थोड़ी देर बाद, लेकिन फ़िलहाल अभी उधर चलते हैं। एक तो यार 2-3 घंटा हो चुका है, मैं पानी नहीं पिया हूँ यार और कुछ खाया भी नहीं हूँ। यहाँ है अपने दोस्त लोग और यहाँ नज़ारा देख सकते हो कितना शांत है, एकदम शांत एरिया। ये फाइनली भटकने के बाद हम पहुँचे हैं यार इधर। पता नहीं, ये देखो पानी मुझे मिल गया है। यहाँ देखो गाइस पानी मिल गया है। अरे पानी मिल गया, पानी मिल गया, पानी मिल गया। और गाइस यहाँ देख रहे हो, ये नीच हरकत कौन कर सकता है, आप जान ही सकते हो। यहाँ पिकनिक बनाने आते हैं यार और ऐसे ही कचरा करके चले जाते हैं इंसान लोग। अब क्या ही करेंगे, मैं बहुत थक गया हूँ यार, ना पानी ना खाना कुछ नहीं। यहाँ देख रहे हो, पता नहीं है पानी कब से जमा हुआ है तो पता नहीं। तो अभी हम कर रहे हैं यहाँ पर जंगल सफारी, हमारे साथ बने रहिए। देख रहे हो यहाँ पर भाई एक तो बढ़िया हवा चल रहा है ना, तो कम से कम पसीना नहीं निकल रहा है, वो अच्छी बात है। वरना पसीना निकलता ना तो बहुत हालत ख़राब हो जा रहा था। ठीक है, पानी वाला जगह, हवा बहुत तबाही चल रहा है, ठंडा ठंडा, क्योंकि पानी वाला जगह बिल्कुल नहीं। पता नहीं इन लोग कहाँ तक जाएंगे और ये पत्थर भी कहाँ तक है। बहुत बड़े बड़े चट्टान है यार, लेकिन पत्थर बहुत ज़्यादा है, सेफ्टी आना है। और जूता भी बहुत फिसल रहा है एकदम। पत्थर कितना चिकना हो गया पानी में पड़ के। सो गाइस अब यहाँ से निकला जाए, बहुत घूम लिए फिर लिए, आपको बहुत दिखा दिया। चलो चलते हैं। और ये भाई अभी तो गिर गया था ना, देख रहे हो सही में कितने चिकने पत्थर हैं एकदम। चलो चलते हैं। और मैं तो इतना थक गया हूँ, इतना पानी प्यास लग रहा है ना, क्या बताऊँ। डायरेक्ट सबसे पहले पहाड़ से निकल के पानी पीना है मेरे को, उसके बाद देखेंगे। चलो चलते हैं फिर।
गाइस वहाँ चेक करो यार, देख सकते हो, आपको दिख नहीं रहा होगा, अपने भोले बाबा जी हैं उधर। और अब यहाँ से निकल रहे हैं, यहाँ से अब निकला जाए क्योंकि 6 से ऊपर हो चुका है और दिन भी ढल चुका है। चलो अपने गाड़ी के पास चलते हैं फिर। 1 hour later. सो गाइज हम निकल चुके हैं अब पोटा पानी से और बढ़ रहे हैं अपने बिलासपुर की ओर, अपने घर की ओर। सो गाइज आज का व्लॉग यहीं एंड करते हैं। होप आप सबको पसंद आया तो यार लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना और सपोर्ट करो यार, मुझे सपोर्ट करो। तो मैं मिलता हूँ तब तक के लिए नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।